तो हेलो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे और अपने अच्छे अच्छे कामों में खूब बिजी होंगे। तो दोस्तों, जो न्यू 4 प्लांट्स मैं आज लेके आया हूँ उनके लिए मैंने पोर्ट सिलेक्शन किए हैं। तो एक्सपर्ट ज़रात बता सकते हैं क्या वो पोर्ट सही है? मशवरा लेने के ऊपर, देने के ऊपर कोई गवर्नमेंट की पाबंदी नहीं है। सबसे पहले नंबर पे ये देखें, मैं कमान जो है इसको निकालूंगा और इसकी जगह बड़ा अंजीर का लगाऊंगा प्लांट। और ये दूसरा चीकू का प्लांट ख़राब हो गया तो इसकी जगह मैं लगाऊंगा मेलबेरी का। और ये मेरा लेमन का ख़राब हो गया था तो इसकी जगह पे मैं लेमन का ही लगाऊंगा। और ये एक पांडा फाइकस था, ये पोर्ट मेरे पास बहुत अच्छा था, मट्टी का था, तो इसमें मैंने पांडा फाइकस लगा दिया। इसको निकाल